तो हेलो दोस्तों, मैं आज बात करने वाला हूँ टाटा का हेक्सा गाड़ी है, ठीक है। तो इसका प्रॉब्लम क्या हो रहा है, जब मैं गाड़ी बंद कर रहा हूँ ना तो ये दरवाज़ा है ना, मतलब देखो, ठीक है। तो दो स्क्रू पे यहाँ पे ये एक स्क्रू ये वाला खोलना है, एयर डक का, और एक इधर वाला, ठीक है। दोनों खोल के ये थोड़ा पीछे आ जाएगा तो फिर आराम से पहले ये वाला डालना, फिर उधर से सॉकेट लगा देना। तो अभी ट्रिम वगैरह लगा के ले लेंगे, उसको चेक करेंगे फाइनल, ठीक है। तो फाइनल फिटिंग हो चुका है मेरा, तो अभी फाइनल चेक करेंगे। देख सकते हैं लॉक हो रहा है, अनलॉक भी हो रहा है।